नमस्कार किसान साथियों। आप एक पोल्ट्री फार्मर हैं, कम ज़्यादा या कोई भी ब्रीड पाल रहे हैं और आपकी मुर्गियों के सर्दी जुखाम खांसी बुखार की समस्या आ गई है, तो उनको आप घरेलू इलाज से अपने किचन में मिलने वाले सामान से और होम्योपैथिक दवा से कैसे ठीक करते हैं या कैसे ठीक करेंगे, उसी के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाला हूँ। दोस्तों, मैं कन्हैया लाल, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल KL पोल्ट्री फार्मिंग में। साथियों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ऑल में करें, ताकि जो भी वीडियो हम भेजें उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो साथियों, विलंब न करते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। किसान साथियों, मुर्गियों में जो सर्दी जुखाम का प्रॉब्लम है वो काफ़ी आम बात है। खासकर जब मौसम बदलने लगता है, टेम्परेचर कम ज़्यादा होने लगता है, हवा कभी कम कभी ज़्यादा चलने लगती है। ऐसे में मुर्गी जल्दी बीमार पड़ जाती है। खासकर जब उनकी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है तो उस दौरान मुर्गियां काफ़ी बीमार पड़ने लगती हैं और उनको सर्दी हो जाना, खांसी हो जाना, छींकना, तो यह प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो ऐसे सिचुएशन में यानी आपकी मुर्गी बीमार पड़ चुकी है, तो दोस्तों उसको आप घर पर कैसे ठीक कर सकते हो। उसको घर पर ठीक करने के लिए आपको कुछ सामान चाहिए होगा, जिससे आप एक फार्मूला तैयार कर सकते हैं। इस फार्मूले को तैयार करने के लिए 4 से 5 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। उनमें से सबसे पहले जो है, पहले नंबर पे वो लेना है कच्ची हल्दी, आपको 50 ग्राम। साथियों, कच्ची हल्दी में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीवायरल, एंटी फंगल आदि गुण पाए जाते हैं, जो मुर्गियों को फ्लू, वायरस वगैरह किसी भी तरीके के इन्फेक्शन से बचाने में मदद करते हैं। दूसरा है अदरक, इसको आप 50 ग्राम लें। अंग्रेजी में इसको जिंजीबर कहते हैं। अदरक मुर्गियों की खांसी ठीक करने में कारगर है। तीसरे नंबर पे लेंगे तुलसी के पत्ते, 25 या 30। इनमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जो इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, साथ में खांसी और जुखाम को भी ठीक करता है। अगला हमें लेना है लहसुन, 50 ग्राम छिला हुआ, जिसे गार्लिक कहते हैं इंग्लिश में। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटीवायरल आदि गुण पाए जाते हैं, जो फ्लू और सर्दी में मुर्गी को बचाने में मदद करता है। और लास्ट में लेना है 50 ग्राम गुड़। इसको साथियों ले करके अलग रख देना है। इनमें से कच्ची हल्दी, अदरक, तुलसी और लहसुन का पेस्ट बना करके उसका रस निकाल लेना है और 1 लीटर पानी में 20 ml रस को मिला देना है और फिर उसमें 50 ग्राम गुड़ घोलकर अच्छी तरह मिला देना है। अब गुड़ इसलिए मिलाया जाता है जो कड़वाहट होती है वो कम हो और बर्ड उसको अच्छी तरह पी सके, और गुड़ से उनको एनर्जी मिलती है, इसलिए गुड़ इस्तेमाल किया जाता है। ये फार्मूला यानी 20 ml रस, 50 ग्राम गुड़, 1 लीटर पानी के हिसाब से जितना पानी आपको लगता है 6 घंटे के पानी में चलाएं, कम से कम 4 से 5 दिन। और साथियों, दूसरे 6 घंटे में हम आपको एक दवा बताते हैं होम्योपैथ का। उसका नाम है एंटीम टार्ट 200 CH पोटेंसी। तो साथियों, होम्योपैथ मेडिकल शॉप से आप एंटीम टार्ट 200 पावर में ले आएं और आप उसको दूसरे 6 घंटे के पानी में 2 लीटर पानी में 1 ml दवा के हिसाब से
6 घंटे के लिए 4 से 5 दिन तक चलाएं। आपकी सारी मुर्गियां स्वस्थ हो जाएंगी और इसके बाद आप हफ्ते में एक बार ये फार्मूला ज़रूर इस्तेमाल करें। आपके फ्लॉक में कोई बीमारी जल्दी नहीं लगेगी, आपका मुनाफा बढ़ेगा। ये थी आज की छोटी सी जानकारी। वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें। आपकी कोई समस्या है तो कमेंट करो, उसकी रिप्लाई ज़रूर देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी अन्य जानकारी के साथ किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय किसान।